तो एक हमारे साथ घटना हो गई, देखो पॉलिथीन दिखा, ये देखिए। और वो रहा शिकारी। कैरी करना पड़ रहा है। हम लोग कुत्ते को ऊपर आए हमने थे, चिप्स खिलाया, ये फ्रूटी देखिए। पिलाया, कॉफी पिलाया। कुत्ता हमारा सामान ले जाके फाड़ डाला। हराम जाता कुत्ता निकला, नमक हराम कुत्ता। बहुत ही जुल्मी कुत्ता था मुझे उसको। लगा किसी इंसान ने हमारा सामान चुरा के भाग गए। अब मैं जैकेट कहाँ मिलेगा, मैंने तुरंत पहन लिया, बिल्कुल रिस्क नहीं लेने का इधर। नमक हलाल शेरू कुत्ता। ये कालू है क्या? वो किधर गया वो सफेद भूरा है? वाला फाड़ फोड़ के भाग गया।